तो हेलो गाइस, आज की वीडियो में मैं अनबॉक्स करने वाला हूँ फुल मैकेनिकल कीबोर्ड, जिसका कि जो नाम है वो है MK3400 प्रो V3 फुल मैकेनिकल बैकलाइट गेमिंग कीबोर्ड। ये एंटी स्पोर्ट्स कंपनी की तरफ से आता है, जिसमें कि डबल इंजेक्शन की कैप मिलता है और बैकलाइट के साथ आता है ये। और 25 एंटी घोस्टिंग कीज़ आती है। 25 एंटी घोस्टिंग कीज़ का मतलब ये है कि आप अगर 25 कीज़ एक साथ दबाओगे तो वो काम करेगी, वो रुकेगी नहीं। और ये एक मैकेनिकल कीबोर्ड है, तो इसमें एंटी ब्लू मैकेनिकल स्विचेस देखने को मिलते हैं। तो चलो गाइस, इस कीबोर्ड को अनबॉक्स करके देखते हैं। वैसे तो मैंने इसको कल अनबॉक्स कर लिया था। कल आ गया था ये अमेज़ोन से, मैंने मंगवाया था अमेज़ोन से। करीब करीब 1100 के आसपास मिल गया था ये मेरे को। गाइस, पैकेजिंग तो बहुत शानदार करी है एंटी स्पोर्ट्स वालों ने। गाइस, ये वारंटी कार्ड मिलता है, जिसको कि स्कैन करने से वारंटी क्लेम हो जाती है। और ये इसकी यूज़र मैनुअल मिली है। और ये रहा अपना कीबोर्ड। गाइस, बढ़िया पैकेजिंग में है ये। वाह, क्या शानदार कीबोर्ड है यार। ये मेरी लाइफ का सबसे पहला कि मैकेनिकल कीबोर्ड है। इससे पहले मैं इसी कंपनी का मेमरिन कीबोर्ड यूज़ कर रहा था। क्या लुक है गाइस इसका, देखो। गाइस, इसमें ब्लू स्विचेस है ना, तो साउंड बहुत टेक्टाइल आती है इसमें। और देखो गाइस, ब्रेडेड केबल दिए विथ गोल्ड प्लेटिंग के साथ। काफ़ी शानदार कीबोर्ड है गाइस। तो चलो गाइस, अब इसकी हम RGB लाइट वगैरह चला के देखते हैं। और हाँ गाइस, इससे पहले मेरे पास ये वाला कीबोर्ड था जिसको मैं यूज़ कर रहा था। ये एक मेम्ब्रेन कीबोर्ड है जिसमें कोई साउंड नहीं आता, सॉफ्ट कीज रहती है। और इसकी ज़्यादा लाइफ भी नहीं रहती, जल्दी ख़राब हो जाता है। ये मेरा ख़राब हो गया 1 साल में। बट इसकी लाइट जलती है अभी भी। थोड़ी बहुत कीज़ काम करती है। और बाकी अभी ये मैंने ये वाला कीबोर्ड मंगाया मैकेनिकल, मेम्ब्रेन से मैकेनिकल पे स्विच कराया मैंने। तो हाँ गाइज, मैंने इस कीबोर्ड को कनेक्ट तो कर दिया है। अब चलो इसको चला के देखते हैं। तो आपको इसमें प्रेस करना होगा FN प्लस स्क्रॉल। तो इसकी लाइट जल चुकी है, काफ़ी शानदार लाइट है गाइज। ये कस्टमाइजेबल नहीं है शायद, इसको ना रेनबो लाइट बोल सकते हैं, क्योंकि इसमें RGB का वो लाइट दे रखी है। बैक लाइट RGB है इसकी। भाई, ये इसका ही फंक्शन है लाइट चेंज करने का। ये ब्रीथिंग इफेक्ट है, काफ़ी सारे इफेक्ट है गाइस। इस प्राइस रेंज में काफ़ी अच्छा कीबोर्ड है ये। मैं इस कीबोर्ड का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप वहाँ से जाके परचेज़ कर लेना अमेज़ोन से। काफ़ी सारे इफेक्ट है गाइस। और चाहे तो उसकी ब्राइटनेस को भी कम ज़्यादा कर सकते हैं। वो फंक्शन की प्लस ये अप डाउन की से। देखो गाइस, कम हो गई, ये ज़्यादा होगी इससे। और अगर इसको फास्ट और वो कम ज़्यादा करना है तो इससे ये स्लो होगी, ज़्यादा होगी गाइस। तो यही था गाइस मेरा अनबॉक्सिंग रिव्यू। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब करना। ये मेरी पहली लॉन्ग वीडियो थी जो कि मैंने यूट्यूब पे डाली है। तो गाइस, लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।